নিউ স্পন্সার বাই লর্ডস ফার্নিচার ফার্নিচার জগতের এক উজ্জ্বল নাম নিজেদের ঘরকে সুন্দর আসবাব দিয়ে সাজাতে আজই আসুন আমাদের প্রতিষ্ঠানে সাইকেল চড়ে পার করছেন মাইলের পর মাইল দেশ পেরিয়ে বিদেশ এই যাত্রার শুরু দু সালের ১৫ জানুয়ারি রাজধানী দিল্লি থেকে ছোটবেলা থেকে মোদিশের ছিল ভ্রমণের নেশা তবে ট্রেন বা বাস বা বিমানের নয় তিনি স্বপ্ন देखते সাইকেলে চড়ে দেশ ঘোরাত কিন্তু শুধু ঘোড়াই নয় তার লক্ষ্য ছিল গভীর তিনি যেছিলেন মানুষের মধ্যে সাইকেলের গুরুত্ব ছড়িয়ে দিতে শরীর চর্চা স্বাস্থ্য পরিবেশ রক্ষায় সবকিছুর মধ্যেই লুকিয়ে আছে সাইকেলের মাহাত্ম। मनीष বলেন শুধু সাইকেল চালিয়ে লাভ নেই এটাকে করতে হবে অভেশ তুলতা ডায়াবেটিস রিদ সবকিছু সমাধান লুকিয়ে আছে এই দুই চাকার মধ্যে তার যাত্রা পথ রোমাঞ্চে ভরা প্রতিটি জায়গায় সাধারণ মানুষের আন্তরিকতা আতিথেয়তা মনীষকে আরো অনুপ্রাণিত করেছে সাইকেল ভ্রমণে মনীষ কুমার রবিবার জলপাইগুড়ি পৌঁছলে তাকে রোটারি ক্লাব করলা ভ্যালি জলপাইগুড়ির পক্ষ থেকে সন্ধ্যায় রোটারি ক্লাবের অফিস ঘরে এক অনারম্বর অনুষ্ঠানের মধ্য দিয়ে রোটারি ক্লাব করলা ভ্যালি জলপাইগুড়ির সদস্যরা উত্তরীয় পরি সংবর্ধনা জানান পাশাপাশি মনীষ তার এই সুদীর্ঘ সাইকেল ভ্রমণের অভিজ্ঞতার কথা সদস্যদের সাথে আলোচনা করেন মনীষ বলেন স্বাস্থ্য সচেতনতার বার্তা দিতেই সাইকেলে চেপে ছুটে চলেছেন তিনি এখানেই শেষ নয় একে একে বাংলাদেশে সীমান্ত পেরিয়ে দক্ষিণ পূর্ব এশিয়ার বিভিন্ন দেশ মায়ানমার থাইল্যান্ড লাউস ভিয়েতনাম মালয়েশিয়া সিঙ্গাপুর ইন্দোনেশিয়া তারপর চীন হয়ে হংকং ভ্রমণ তার সাইকেল চলবে বিরতিহীন मेरा নাম महेश कुमार है जी मैं हरियाणा का रहने वाला जी तभी हम निकले थे एक एक टूर पे जो कि रेवाड़ी हरियाणा इंडिया से होते हुए होंगकों होंगकोंग तक हम साइकिलिंग यात्रा हमारी चल रही जिसमें हम चौदह देश कवर करेंगे सर और इसमें हम दो कोर्स प्रमोट कर रहे हैं पहला है मेंटल हेल्थ अवेयरनेस और दूसरा है यूनिवर्सल ब्रदरहुड का तो इसमें हमारा जो सबसे मेन सपोर्टर है या आप कह सकते हो एक बैकबोन है इस इवेंट का वो है रोटरी इंटरनेशनल एनजीओ और हमारी जो इसमें जो रोटरी क्लब इन्वॉल्व है रोटरी क्लब रिवाड़ी मेन और रोटरी डिस्ट्रिक्ट है मेरी थ्री जीरो वन वन और अभी हम आए हैं जलपाईगुड़ी में जो रोटरी क्लब है डिस्ट्रिक्ट थ्री टू फोर ज़ीरो तो आज हमारा यहाँ पे वेलकम हुआ सम्मान हुआ और यहाँ का आज की जो व्यवस्थाएं हैं वो रोटरी क्लब ऑफ जलपाईगुड़ी की तरफ से आज की गई हैं सर सबका मकसद क्या है सर सर इसमें हम दो कोर्स प्रमोट करें जैसा कि मैंने आपको बताया मेंटल हेल्थ अवेयरनेस और यूनिवर्सल ब्रदरहुड मेंटल हेल्थ अवेयरनेस की अगर मैं बात करूं तो वर्ल्ड की जो टोटल पॉपुलेशन है 803 करोड़ उस में से 13.9 करोड़ 13.9 परसेंट आप कह सकते हैं अप्रोक्स तो सौ करोड़ लोग आज के टाइम में आठ में से मैंटली आप कह सकते हो मेडिसिन ले रहे हैं डिसेबल्ड हैं और वो कहीं ना कहीं उसमें चलो पाँच सात दस परसेंट वो हैं जो बाई बर्थ जेनेटिकल डिसऑर्डर की वजह से होते हैं तो उनमें तो हम कुछ नहीं कर सकते लेकिन आप सोच के देखें अगर अस्सी नब्बे करोड़ लोग भी जो नॉर्मल हैं अपनी मेंटल हेल्थ पे काम नहीं करते हैं कि देखो दिन होता है रात होता है सर जिंदगी में तो चीज़ें चलती रहेंगी उसमें आप उस रिएक्ट क्या करते वो चीज़ मैटर करता है तो ऐसे बहुत सारे जो यूथ हैं आगे ऐसा ना हो जो हो चुका उनमें तो हमें पता नहीं हम चेंज कर पाएंगे या नहीं कर पाएंगे क्योंकि उनकी स्टेज एक अलग स्टेज हो जाती है लेकिन जो स्टार्टिंग स्टेज होती है उसमें बहुत ईजीली ये चीज़ें क्योर हो सकती हैं अगर उनको प्रॉपर गाइडलाइंस मिले कि कैसे आपको अपने आप को फ़िट रखना है मेंटली फ़िट रखना है और कैसे आपको चीज़ों पर रिएक्ट करना है सर अभी हम नेपाल और भूटान में जाके आ चुका हूँ अभी हम आगे वियतनाम लाओस कंबोडिया थाईलैंड मलेशिया सिंगापुर इंडोनेशिया फिलीपींस ताइवान चाइना और आखिरी में सर हॉन्गकॉन्ग तक का ये सफ़र रहेगा सर ये एक साल का सफ़र है सर पंद्रह हज़ार किलोमीटर से हमने पंद्रह जनवरी को स्टार्ट किया था सर और जलपाईगुड़ी से हम सर कोलकाता जाएंगे कि वहाँ पे इंटरनेशनल एयरपोर्ट है एक्चुअली म्यांमार में पिछले दो साल से ग्रह युद्ध चल रहा है तो वहाँ पे तख्ता पलट करके आर्मी रूल कर रहा है अभी तो वहाँ पे क्या अभी सेफ नहीं है सिविल वॉर चल रहा है कंट्री के अंदर तो आपको वीज़ा ही नहीं मिलेगा बाई रोड तो इसलिए हमारी मजबूरी है जो वो कंट्री बीच में आ रही है हमें वो बाई एयर क्रॉस करके हम आगे मूव करेंगे सर सर जलपाईगुड़ी आके अपना जैसे बचपन में मेरी स्कूलिंग हुई है वेस्ट बंगाल में बागडोगरा में तो वो एक फील है सर जो वो कल्चर था खाना रहना या जो लोगों को बोलने का तरीका कपड़ों का तरीका तो अच्छा लग रहा है सर तो रोटरी क्लब में आके सर ऐसा लगता है कि हम पहली बार मिल रहे होते हैं लेकिन ऐसा नहीं लगता कि हम पहली बार मिले सर बिल्कुल घर वाली फील होती है हमारा नाम रोटरियन सुजय राय प्रेसिडेंट आर सी जलपाईगुड़ी आज के महेश बाबू रोटरियन महेश बाबू उन्हीं एशियन আমাদের জলপাইগুড়িতে উনি বেসিক্যালি ওয়ার্ল্ড ট্যুরে বেরিয়েছেন মেন্টাল হেলথ ওনার মূল বার্তা হচ্ছে মেন্টাল হেলথ তো এই বিষয়ে উনি ওয়ার্ল্ড ট্যুরে বেরিয়েছেন আজকে জলপাইগুড়িতে এসছেন আজকে আমাদের অতিথি হিসাবে আমরা জলপাইগুড়ি শহরের একটি হোটেলে ওনাকে রেখেছি এবং ক্লাবে ওনাকে আমরা আমন্ত্রণ জানিয়েছি ওনার মূল্যবান বক্তব্য শোনার জন্যে ওনার উদ্দেশ্য কী সেগুলো বিষয়ে জানার জন্যই আজকে আমরা ওনাকে ক্লাবে রেখেছি এবং ওনাকে ক্লাবে আমরা আজকে সংবর্ধনা দিচ্ছি জলপাইগুড়ি মার্চেন্ট রোড আরবি বি দে কমপ্লেক্স সুবর্ণা এখানে আপনারা পেয়ে যাবেন রকমারি গিফটের সম্ভার বার্থডে পার্টি হোক কিংবা অ্যানিভার্সারি আপনার প্রিয়জনের জন্য সমস্ত রকমের গিফট পেয়ে যাবেন সুবর্ণাতে ছত্রিশ বছরের পুরনো প্রতিষ্ঠান জলপাইগুড়ি মার্চেন্ট রোড আরবি কমপ্লেক্স সুবর্ণা আজই চলে আসুন সকলের প্রিয় প্রতিষ্ঠান জলপাইগুড়ি সুবর্ণা